हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो TDA 8946 का स्टेरियो एम्पलीफायर है। ये बहुत उसमें हीट सिंक नीचे की ओर दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। पूरा हीट सिंक नीचे की ओर दिया हुआ है और उसमें माइक की भी सुविधा है। और ये 12 वोल्ट DC से चलता है। 3 एम्पियर से 5 एम्पियर तक का आप करंट उसमें दे सकते हैं। और ये है वो सब वूफर एम्पलीफायर है, 3116 ऐसा कुछ नंबर है उसका, मुझे खास पता नहीं है। ये उसका नंबर है। ये अभी 19 वोल्ट पर ये चल रहा है। और ये उसका मैं पूरा एक सेट बनाने वाला हूँ। ये दोनों एक ही बॉक्स में सेट करने वाला हूँ, इसलिए मैंने ये प्रोजेक्ट का वीडियो शूट करने का सोच लिया। मैंने प्लस शूट करके देख लेता हूँ कि ये साउंड कैसा आता है। उसके बाद मैं उसको एक बॉक्स के अंदर उसको फिट कर दूँगा। फिर ऐसे खुले में कुछ करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये तो आप जानते हैं एक सबवूफर एम्पलीफायर है। और ये 2 स्पीकर है, उसका भी मैं यूज़ करने वाला हूँ। बहुत अच्छे स्पीकर है, सब ऊपर के लिए स्पीकर है। और ये बहुत टाइट है। और स्पेशली जो इंटेक्स और आदि सब ऊपर आते हैं उसके लिए 40 वोल्ट के ये दोनों है, स्पेशली बेस के लिए बनाए हुए हैं। और ये फ्रेडो का सब ऊपर है जिसके ऊपर मैं साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। तो ये तो बहुत अच्छा बजता ही है। तो मैं उसका साउंड चालू करके आपको बता दूंगा। और ये एम्पलीफायर है TDA का, जो आप देख सकते हैं, उसका नंबर है और उसका IC नीचे दिया हुआ है। और उसमें बास ट्रबल और माइक, बास ट्रबल और वॉल्यूम का बटन दिया है और माइक का बटन दिया हुआ है जो 12 वोल्ट DC से चलता है। तो मैं उसको चला के आपको दिखाऊंगा। ये पूरा बेस ही बेस बजेगा। और ये सब ऊपर भी इसके ऊपर बहुत अच्छा बजता है। वो छोटा है लेकिन इसके ऊपर ये सब ऊपर बहुत अच्छा बजता है। तो मैं उसका साउंड टेस्ट करके आपको बताता हूँ। और ये अभी मिलता नहीं है, अगर मिलता होगा तो अभी 2000 से ऊपर कीमत में मिलता होगा। और उसमें 2 ये IC लगाया हुआ है, 5532 का 5533 का कोई IC है, ऐसा कुछ है। तो मैं उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा ये कैसा बजता है। तो ये मैं पूरा एक बॉक्स में एक कैबिनेट में पूरा फिट करने वाला हूँ। ये स्टेरियो में काम करेगा और ये सब ऊपर के लिए काम करेगा। और दोनों में एक DC का बड़ा ट्रांसफार्मर लगा के उसको दोनों में DC का पावर में देने वाला हूँ। तो अभी मैं उसका साउंड आपको सुनाता हूँ। बहुत बेस ही बेस बजेगा।
दोस्तों ये दूसरा साउंड तो दोस्तों यही साउंड टेस्ट था और यही वीडियो था। तो ये मुझे एक बॉक्स कैबिनेट में फिट करना था, तो मैंने सोचा फिट करने से पहले उसका एक वीडियो बना देते हैं, इसलिए मैंने ये पूरा प्रोजेक्ट टेस्ट कर लिया। बहुत अच्छा काम करता है। तो बस थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।